colleagues, assalamu alaikum. On behalf of Fatima Memorial Hospital, I welcome you for this ENT session, which will be discussing about hoarseness and dysphagia. So the first topic will be hoarseness of voice. Slide, next. This is the definition. Hoarseness means a voice which is harsh and breathing. Next. The reason for hoarseness are either the vocal cords are unable to approximate properly, or the vocal cords approximate but the surfaces are, the edges are rough, are irregular. Next. So this is a picture showing epiglottis, true cords, false cords, retinoids, vestibular folds, false cords, and part of the tracheal rings. Next. This is a picture of the larynx seen on indirect laryngoscopy, and you can see both the vocal, two vocal cords, and also the epiglottis. This is in the abduction position. Next. This is the again indirect laryngoscopy done with the mirror, and the, in this the vocal cords are closed during adduction speaking. Next. So these are few pictures which will show you different conditions of the larynx. This is some sort of inflammation. Next. This is a picture of larynx showing growth. Next. And the picture on the top left is laryngeal papillomas, and the next two on the right and bottom are also pictures showing the vocal cord growth. Next. So there are few cases for you, and I will ask you some questions. This is the first case. A 34 year woman comes to you to your clinic with complaint of hoarseness of voice for last 2 days. She also feels tired because of annual school drills which she was organizing. What could be the most likely cause? And laryngeal cancer, laryngitis, vocal cord paralysis, or laryngeal tuberculosis? Anybody with other answer? So such a short history, it can be laryngitis, which is the commonest cause of hoarseness of voice. Laryngeal cancer, tuberculosis, are they cannot come with suddenly, and vocal cord paralysis can be sudden, but the history suggests that she had has used her voice and straining her voice, resulting in laryngitis. Next. How would you treat this patient in your clinic? Refer to ENT surgeon, gargles with soluble aspirin, vocal exercises, vocal rest, antibiotic. Ji, gargles kya nika? Vocal rest. So important in this is that when patients with sore throat or common cold come to you and they develop laryngitis, you give the treatment, and we see that on many prescription it is written aap gharare kare ye dawai dispreen ki goliyan dal ke namak ke. So isme gharare kar karayenge, gargles karayenge, to it will make the hoarseness worse, because vocal cords are already damaged, they are inflamed. So when they will approximate, so hoarseness will make the condition worse. So don't give any gargles, advise any gargles, whether it even has a tonsillitis, because now the infection or inflammation has gone down. So the answer is vocal rest. Next. A 5-year-old child is brought to your clinic with complaint of hoarseness of voice for the last 8 weeks. There is no history of sore throat, runny nose, or fever. He is active and alert. So these are the probable diagnoses: vocal cord chondroma, laryngeal hemangioma, congenital vocal cord paralysis, laryngocele, vocal cord papilloma. So what comes to your mind? Jay, vocal cord. Any other? Hemangioma is usually in the subglottic region, and it is rare. So among these, the diagnosis is vocal cord papilloma. Mothers bring children with the complaint that the voice is hoarse or the cry is hoarse. So as GP, you should keep in mind that this is the commonest cause, and it needs to be referred, because there is no fever, he is active and alert, and there is no sore throat. So among all these, this is the commonest. So you should have this thing in the mind. Next. A 53-year-old gentleman comes to your clinic with history of gradually increasing hoarseness of voice for last 3 weeks.
He has stopped smoking since 1 year. He also complains of cough and shortness of breath. On examination, his left vocal cord is paralyzed. What is the most likely cause in this case? Laryngeal cancer, esophageal cancer, lung cancer, thyroid cancer, or nasopharyngeal cancer? Ji? Laryngeal cancer. Or next, or reason for lung cancer? Why? Thyroid cancer. Ji? Thyroid cancer. Ji, right. Because commonness, if any patient who comes with hoarseness and on indirect laryngoscopy you find left vocal cord paralysis. So the cause, if it is bronchogenic carcinoma, that is the left lung, until proved otherwise. And other these all, laryngeal cancer, esophageal, thyroid and nasopharyngeal cancer can also present, patients can present with hoarseness of voice. Nasopharyngeal cancer is high up, but it will involve the vagus, and then patient will come to your clinic with these, with this. The lung cancer is the, because this is the cancer which involves the left recurrent nerve. So if left vocal cord is paralyzed, then first thing is you have to investigate for lung cancer, left lung. Next, a 34-year-old woman comes to your clinic with complaint of hoarseness of voice for last 2 months. She also feels tired, cold and weak. She has not lost weight. On examination, her weight is 78 kg, pulse is 60 per minute, and there is spitting edema also. What could be the most likely cause? Thyroid. Right. Hypothyroidism. Because in hypothyroidism, there is atrophy of the vocalis muscle, vocal cords. So this is the most likely. Next. So these are the key questions in history when a patient comes to you with hoarseness. Age, elderly patient, hoarse, possibility of malignancy. Sex, women's, they have habit of shouting and speaking for too long time, they have a tendency to develop vocal nodules. So duration of hoarseness, onset was sudden or gradual, first episode or previously they had similar episodes in the past. If they had previous episodes, then it points out that this lesion may not be sinister. Then preceding sore throat, running nose, discomfort in the larynx, cough, hemoptysis. If there is hoarseness along with cough and hemoptysis, then your mind will go toward bronchogenic carcinoma. Alcohol, smoking, misuse, abuse of voice, occupation, singer, teacher, preacher, pollution exposure, person working in a factory where there is exposure to gases, presence of symptoms of gastroesophageal reflux, because those who suffer from this reflux, esophagitis, can come to you with hoarseness of voice. That reflux esophagitis results in reflux laryngitis, and when you perform indirect laryngoscopy, the arytenoids are edematous, red and swollen. So this is one of the medical cause for hoarseness of voice. Symptoms of hypothyroidism, constitutional symptoms like weight loss, anorexia, fever, these will be suggesting that there might be some malignant lesion. Next. So this is a patient in which you have to examine the ear, nose, throat. For GP clinic, you can examine the nose. With patient who is coming with ear, throat, cervical lymph nodes, thyroid and chest. At least these things you can sort out. For example, if there are cervical lymph nodes along with hoarseness, then the possibility is that there may be a laryngeal growth involving the vocal cord which have gone up and down, supraglottic or subglottic. Thyroid diseases can also involve the recurrent laryngeal nerve, and they can present with hoarseness. Chest, you can auscultate the chest. There may, if there is a bronchogenic carcinoma, there might be sign evidence of crepitation, ronchi, etc. So these things you can do in your clinic. For ENT, for ENT examination, the same thing, ear, nose, throat, interior anoscopy, posterior anoscopy. Posterior anoscopy, because people with vocal cord paralysis can be a tumor in the posterior space. So their throat, indirect laryngoscopy, cervical nodes, thyroid, chest, plus flexible fiber optic laryngoscopy if IDL is not possible. If the throat is very sensitive sometimes, or overhanging epiglottis, so you can do flexible fiber optic laryngoscopy in which you put the scope through the nose after spraying with 4% of diloquine, and you can have a good look. Next. So these are the causes of hoarseness.
acute hoarseness, inflammatory, acute laryngitis, diphtheria, lingotracheobronchitis, then traumatic, vocal abuse, foreign bodies, crush injuries, etc., etc. So in laryngitis, if you can diagnose acute laryngitis on clinical basis, a short history, preceding sore throat or common cold, and the voice is hoarse. So the treatment, iske treatment ko bata sakte hain acute laryngitis ki, anybody? How will you treat acute laryngitis? Sudden onset, ek do din ki history agar hai. Ji, voice rest. Number two, you can give anti-inflammatory, a steam inhalation, and voice rest plus bed rest also. Because if you advise voice rest and no bed rest, and he's going to the office and then he has to speak, then it will not. And voice rest means absolute voice rest, no whisper. The patient should have a pencil and a pad to communicate. If he is going to speak in a low volume, that is not voice rest. Yes, tincture benzoyl inhalation or menthol crystal inhalation, they have got a soothing effect. And cough suppressant, because patient will have a dry cough, so the vocal cords will keep on hitting each other and the hoarseness will get worse, so you give cough suppressant. So you should keep also in mind diphtheria, because the child may present first with hoarseness. You can have a look in the throat, tonsils, there will membrane over the tonsils, going toward the pillar, palate, and then extending down. And rest are vocal abuse. Teachers, singers, preachers, if they have to speak loudly at some occasion, they can also develop hoarseness of the voice. The treatment is the same, which I have already told you. Next. So the palliative, next. Laryngeal edema of allergic nature. Sometimes the patients can have a reaction to some sort of a drug, and they can come with hoarseness of voice. They can develop a stridor or difficulty in breathing. So the history will be suggestive on examination. In these cases, the larynx will be edematous, swollen, and pale. It will not be inflamed, just like in acute laryngitis. Next. So this is another case. A 34-year-old family physician heard the news of failure in postgraduate examination. He was very upset and was about to cry, but suddenly lost his voice completely. He has come to you for treatment. What is your diagnosis? How will you confirm your diagnosis? एग्जाम कोई भी पोस्ट ग्रेजुएट के एग्जाम में आप कह सकते हैं आप वाला अब इम्तहान तो भी नहीं हुआ तो बाकी कोई इम्तहान में फेल हो गया होगा जी नहीं आपका इम्तहान नहीं इसलिए आपका अभी रखा ये कोई और इम्तहान है आपके एग्जाम से बहुत दूर है इसलिए आप ना घबराएंगे तो क्या आपका तो आप कैसे कन्फर्म करेंगे साइकोजेनिक हाउ विल यू कन्फर्म इट इज साइकोजेनिक कैसे वोकल वो तो आवाज पे वोकल कॉर्ड मूव नहीं कर रहे उसके तो उसका डायग्नोसिस ठीक है इट इज साइकोजेनिक बाइलेटरल एडक्टर पैलेसिस जिसे फंक्शनल एफोनिया कहते हैं उसमें होता है कि एक तो हिस्ट्री होगी जिस तरह हिस्ट्री है कि ही हैज फेल्ड ऑन एग्जामिनेशन व्हेन यू परफॉर्म द इनडायरेक्ट लिंगोस्कोपी तो जब आप कहते हैं उसको आवाज निकालें बोलें ई द वोकल कॉर्ड्स विल नॉट मूव बट व्हेन यू आस्क द पेशेंट टू कफ द वोकल कॉर्ड्स विल मूव एंड दे विल कम एंड टच ईच अदर तो इससे आपको डायग्नोस होगा कि ये जो प्रॉब्लम है ये साइकोजेनिक है और वोकल कॉर्ड और लैरिक सारा नॉर्मल होगा उसमें कोई इन्फ्लेमेशन नहीं होगी ऑन आस्किंग द पेशेंट टू से ई द वोकल कॉर्ड विल स्टे वेयर दे आर बट आस्किंग द पेशेंट अच्छा खांसी करें तो उसके कॉन्शियस में होता है कि ये कोई और चीज़ है बोलना नहीं है खांसी भी करेंगे तो वोकल कॉर्ड्स दे विल अप्रॉक्सीमेट दे विल अडक्ट दे आर रजिस्टर्ड टू ट्रीटमेंट वी हैव टू फाइंड अब वो रजिस्टर्ड फेल तो हो गया है अब उसकी को फीस फूस का इंतजाम करना पड़ेगा उसके फिर उसको तसली देनी पड़ेगी जी जी आपको ये पेशेंट खुद जितना एज ए जी पी आप उसको रीशोर करें कि कोई डेंजरस चीज़ नहीं है ये ठीक हो जाएगा उसको थोड़ी सी तसल्ली दें और फिर आप समझते हैं कि रिकवर नहीं हो रहा तो फिर यू विल हैव टू सेंड टू सम साइकेट्रिस्ट को उसका उनको बताएं या तो इम्तहान में दोबारा ना बैठें छोड़ दें या फिर कोई ट्यूशन वगैरह पढ़ लें नेक्स्ट कॉजेज ऑफ क्रोनिक हॉर्सनेस अगर इफ द हॉर्सनेस लास्ट फॉर 2 वीक्स अगर आपके जी पी क्लिनिक में कोई एनी पेशेंट्स कम एंड द हॉर्सनेस इज फॉर 2 वीक्स
और आपने इनडायरेक्ट लेंगोस्कोपी नहीं की या नहीं कर सकते तो काइंडली रेफर दैट पेशेंट फॉर एन प्रॉपर ईएनटी एग्जामिनेशन बिकॉज देयर माइट बी सम अंडरलाइंग सीरियस लीजन्स। तो अगर उस पीरियड में रिकवर कर गया तो ठीक है, अगर अब अगर चल रहा है तो फिर आप एक प्रॉपर ईएनटी एग्जामिनेशन आईडीएल कराएं ताकि उसमें देख लें कि कोई प्रॉब्लम आ गई हो। तो ये कंजेनिटल कॉजेज हैं, वेब है, पैरालिसिस है, अक्वायर्ड में सिम्प्रोनिक, स्पेसिफिक, नॉन स्पेसिफिक। नेक्स्ट, अब इसमें जो क्रोनिक केसेस हैं इन्फ्लेमेशन के, आपके पास आते हैं कि जी आवाज़ बैठी है दो हफ्ते से ज़्यादा है, तो अब वो आपको रेफ़र करना पड़ेगा। उसमें फाइंडिंग क्या होगी, इनडायरेक्ट लेरिंगोस्कोपी पे क्या फाइंडिंग होगी, उसमें जनरलाइज रेडनेस होगी लैरिंक्स की, वोकल कॉर्ड इन्फ्लेम होंगे, जनरलाइज रेडनेस होगी और वोकल कॉर्ड्स की थिकनिंग होगी बाइलैटरल और सिमेट्रिकल। मतलब अगर वो केस ईएनटी के पास आते हैं तो कहे जी इसको बायोप्सी करनी है या नहीं करनी, तो बाइलैटरल सिमेट्रिकल थिकनिंग ऑफ दी वोकल कॉर्ड्स होगी। और ये क्रोनिक लेरिंजाइटिस के पेशेंट जो है स्मोकर्स होते हैं या इन्फेक्शन इन द नोज, डीएनएस है, साइनोसाइटिस है, पीएनडी होती है और वो ट्रिकल करती है थ्रोट में अपने लैरिक्स में, या टॉन्सिलाइटिस, क्रोनिक टॉन्सिलाइटिस, क्रोनिक फ्रिंजाइटिस, तो उसको भी आप ट्रीट करें उस चीज़ को तो दे विल सेटल। मगर क्योंकि ये दो हफ्ते से अगर ज़्यादा किया है तो उसका एक प्रॉपर पहले एग्जामिनेशन होना चाहिए, क्योंकि ये ना हो कि वो कोई अंडरलाइंग मेलिग्नेंसी हो उसमें। नियोप्लास्टिक लीजन्स, इसमें बिनाइन और मैलिग्नेंट कार्सिनोमास, पेपिलोमास का मैं जिक्र कर दूं कि ये चिल्ड्रन में भी हो सकता है, न्यूबॉर्न, इन्फेंट्स, चिल्ड्रन और एडल्ट्स में। सो दे कैन प्रेजेंट विद होर्सनेस, अस्टाइडर, डिस्निया। जो चिल्ड्रन के हैं दे आर प्रोन टू कम बैक, दे आर नोटोरियस फॉर रिकरेंस। एडल्ट में जो पेपिलोमास हैं दे कैन ऑल्सो रिकर एंड दे रिकर देन द चांस इज इट इज़ मैलिग्नेंट। सो जो इफ एडल्ट पेशेंट वो हैज़ गॉट ए पेपिलोमा एंड हैज़ बीन एक्साइज्ड, उसका फॉलोअप रखना चाहिए ताकि वो अगर दोबारा हो तो उसमें मैलिग्नेंसी का रिस्क होता है। अच्छा, वोकल नोड्यूल्स आपके पास आते होंगे, बच्चे, चिल्ड्रन, विमेंस, दे हैव द हैबिट ऑफ शाउटिंग, स्क्रीमिंग, टीचर्स, प्रीचर्स के जी आवाज़ बैठ गई है तो उसमें भी आईडीएल करनी पड़ेगी। और आपके इंटीरियर वन थर्ड और पोस्टीरियर टू थर्ड के जंक्शन पे नोड्यूल्स होते हैं। इनिशियल स्टेजेस में यू कैन आस्क फॉर वॉइस स्ट्रेस, वॉइस रेस्ट प्लस एजुकेटिंग टू चेंज द सोशल बिहेवियर, जो अगर और जो उसकी सराउंडिंग के है उसको चाहिए। फॉर एग्जांपल, ए फैमिली मेंबर है वो डेफ है, फादर हैं, मदर हैं, ग्रैंडफादर हैं, इज डेफ एंड इफ़ यू कीप ऑन शाउटिंग सो दिस थिंग इफ इट्स डिसअपीयर्स इट वोकल रेस्ट इट विल कम बैक अगेन, सो यू आपने मॉडिफाई करना जी। जी उसके बिकॉज वो ट्रेंड हुए होते हैं ना जी। हाँ, जैसे हम बाकी किसी वी गो टू सम हॉकी मैच, क्रिकेट मैच और वहाँ वी शाउट तो आवाज़ बैठ जाती है, वो हैमर जो होता है वहीं पे फिर वो नोड्यूल बन जाते हैं। जो टीचर्स हैं, अपने एक्टर हैं, दे हैव गॉट द ट्रेनिंग ग्रेजुअली एंड दे आर यूज टू दैट। मगर उनमें भी अगर वो ओवर स्ट्रेन करेंगे खास एक लिमिट तक, दे वोकल कॉर्ड और द मसल विल वर्क, बट उससे एक्सीड करेंगे तो दे विल डेवलप द सेम थिंग एंड विल डेवलप वोकल नोड्यूल। जी हाँ, ये बात नहीं बोलने, ये भी तो बोलते हैं क्लिनिक पे जी, बोलना तो पड़ता है। जो पेशेंट आता है यू हैव टू स्पीक सेटिस्फाइड विद द पेशेंट, आधा घंटा 15-20 मिनट तो आप बोलते हैं तब भी कोई पैसे देते हैं। बोलते तो डॉक्टर भी बेचारे बहुत हैं मगर डॉक्टरों को इस मुल्क में कुछ ज़्यादा मिलता नहीं है। नेक्स्ट, पिछले दोबारा पूछे ये वोकल कॉर्ड पैलेसिस। अब होर्सनेस ऑफ वॉइस कैन बी ड्यू टू लीजन्स ऑफ द लैरिक्स, जिसमें मैंने शुरू में बताया कि कॉर्ड्स की रेगुलरिटी है या वोकल कॉर्ड पैलेसिस है। तो अब उसमें डिफरेंशिएट करने के लिए कि ये वोकल कॉर्ड पैलेसिस है, वोकल कॉर्ड पैलेसिस का रीजन चेस्ट, नेक, बेस ऑफ स्कल, विद इन द क्रैनियल कैविटी। सो अगर कोई पेशेंट है जिसको वोकल कॉर्ड पैलेसिस डायग्नोज हुआ है तो उसको आपने थरली इन्वेस्टिगेट करना है। कोई जरूरी नहीं कि सी ए लंग ही उसका कॉज हो, थायराइड भी हो सकता है, एसोफेगल कैंसर भी हो सकता है, मीडियम मेटास्टेटिक लिफ ग्लैंड नेक भी हो सकते हैं, सी ए नेजोफेरिक्स हो सकता है, ब्रेन स्टेम ट्यूमर हो सकते हैं। तो ऐसा पेशेंट जो होर्स है उसको आप ये नहीं कहना कि जी यार कोई बात नहीं, ये आवाज़ बैठ गई ठीक हो जाएगी। इट मे बी ए लीजन और होर्सन भी बिकॉज ऑफ द पैरालिसिस। सो इसको आपने फ्रॉम हेड टू चेस्ट देखना है कि इसकी कोई अंडरलाइंग ऐसी कोई पैथोलॉजी ना हो। जी क्या कह रहे हैं, क्या आवाज़ नहीं आ रही मुझे आप? जी जी नहीं, उसमें आपने पहले पेशेंट को बताना होता है कि जी मैंने आपका एग्जामिनेशन करने एंड यू हैव टू ब्रीथ
gently, so the cords will go out. पहले आपने abduction देखनी, पहले तो आपने लगाया ना mirror, उसको बता दिया जी. उसकी पांच position होती हैं, एक median, एक paramedian, एक आपकी intermediate, एक slight abduction और एक जो maximum abduction है. अब आपने उसकी जो position देखनी है, देखना क्या कि abductors काम कर रहे हैं या और adductors काम कर रहे हैं. जब आप उसको कहेंगे to breathe in and out, तो vocal cord will go out. Abduction होगी, आपने उसके abductors check कर लिए. फिर आप उसे कहें E, not A, E, make the sound of E, so vocal cord will come together. अब आपने उसकी adduction देख ली है, ठीक है. और फिर आपने जब वो breathe कर रहा है, उस वक्त भी आपने उसको उसकी movement देखी है. फिर E और breathing, ये दो चीज़ें आपने उसमें देख ली हैं जी सर. Gag reflex, अगर patient को आप उसको पहले से explain सही तरीके से कर दें और उसको कहें कि ही और शी शुड कॉन्सेंट्रेट ऑन हर और हिज ब्रीदिंग एंड आई शुड हीयर यू ब्रीदिंग, तो वो उसका जो माइंड है डेट विल बी डिवर्टेड टूवर्ड डैट, तो वो गैग कम हो जाएगा उसमें, गैग नहीं होगा. अगर आप गैग फिर भी हो रहा है तो फिर आप एक्सैलोकेन 4% यू कैन यूज़ स्प्रे इस्तेमाल करके फिर आप कर सकते हैं. अगर फिर भी नहीं हो रहा तो फिर फ्लेक्सीबल फाइबर ऑप्टिक भी आपको दिखाएंगे, उसकी से मिलती जुलती क्या है वो नाक से, यू कैन पुट इट थ्रू द नोज एंड यू कैन सी द लैरिंक्स. एंड इफ स्टिल नॉट देन यू हैव टू गो फॉर डायरेक्ट लैरिंगोस्कोपी एंड सी, वहाँ पे जब वो पेशेंट रिकवर करता है एंड चीज़ें से बाहर आ रहा होता है, सो यू कैन सी द मूवमेंट्स. नेक्स्ट, ये इन्वेस्टिगेशन है जो ENT वाले कराते हैं. डायरेक्ट लैरिंगोस्कोपी होगी, अगर आपके कोई लैरिंजियल लीजन है उसकी बायोप्सी कर सकते हैं. फिर इन्वेस्टिगेशन इन वोकल कॉर्ड पैलेसेस, अगर आप यू सस्पेक्ट दिस इज ए वोकल कॉर्ड पैलेसेस, चेस्ट एक्सरे, CT स्कैन, फिर वो ब्रोंकोस्कोपी या ब्रोंकोजेनिक कार्सिनोमा है उसमें, तो अगर एसोफेगस का है, फेरेक्स का है तो फ्रिंगोएसोफेगोस्कोपी. और फिर अदर इन्वेस्टिगेशन जो है, बेरियम स्वालो, थायराइड स्कैन, वायरल टाइटर्स, ग्लूकोज टॉलरेंस एक्सेट्रा एक्सेट्रा. क्योंकि वोकल कॉर्ड पैलेसेस जो है मोस्टली अगर आपने इन्वेस्टिगेट किया कुछ ना जाएगा तो इट इज़ बिकॉज ऑफ वायरल, सो यू हैव टू आइडियोपैथिक लेबल करते हैं बट यू हैव टू कीप द पेशेंट अंडर फॉलोअप. और बहुत कुछ उनमें से इडियोपैथिक में से CA थायराइड निकल आते हैं बाद में, कि वो एक बाहर मैंने केस देखा था उसको राइट वोकल कॉर्ड पैलेसिस को इडियोपैथिक डायग्नोज किया था एंड वॉज ट्रीटेड. आफ्टर फ्यू मंथ्स ही डिवेलप दैट पेशेंट डिवेलप नोड्यूल इन द थायराइड एंड द कॉज वॉज CA थायराइड, जो छोटा सा उसका मैच था जिसने उस नर्व को. तो इसलिए इसमें यू हैव टू बी वेरी विजिलेंट. नेक्स्ट, डायबिटिक जो है, ये भी ग्लूकोज एज ए GP आप डायबिटीज़ के लिए इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं उसको. प्रिंसिपल्स ऑफ ट्रीटमेंट फॉर फैमिली फिजिशियंस, ट्रीटमेंट ऑफ द कॉज अदरवाइज रेफर. सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट जिसमें आप वॉइस टेस्ट, स्टीम, टेंचर बेंजाइन को जैसे आपने बताया था, एनर्जीटिक्स अगर थ्रोट में डिस्कम्फर्ट है, एंटी इन्फ्लेमेटरी इफ देयर एनी सस्पिशन ऑफ लिंगेंसी उसको भी रेफर करें. और एडवाइज कंट्रोल द रिस्क फैक्टर्स, स्टॉप स्मोकिंग, अल्कोहल, कंट्रोल एनवायरमेंटल पोल्यूशन, वॉइस टेस्ट, चेंज ऑफ ऑक्यूपेशन एक्सेट्रा एक्सेट्रा. नेक्स्ट, डोंट एडवाइज एनी गार्गल इन होर्सनेस बिकॉज इट विल मेक द कंडीशन वर्स. बहुत सारे प्रिस्क्रिप्शन में होता है कि जी आप ट्रांसलाइटिस हुआ और होर्सनेस हो गई तो वो कहा जी आप नमक डाल के या डिस्प्रिन डाल के, तो गार्गल्स जब कराएंगे आप तो वो वोकल कॉर्ड्स दे विल वो कम ईच अदर अगेंस्ट विद फोर्स, तो और ट्रामा होगा और डैमेज हो जाएगा उसमें जी सर. किसी चीज़ से नहीं, जब पायोडीन गार्गल, तो क्योंकि वोकल कॉर्ड ने अडप्ट करना है ना, जब आप उसको कहेंगे कि गार्गल करेंगे तो वो आवाज़ निकालेगा गार्गल की, तो वोकल कॉर्ड मिल रहे होंगे आपस में, तो वो ऑलरेडी डैमेज हैं, इन्फ्लेम्ड हैं, वहाँ पर रफ हुआ हुआ एरिया, तो ऑल ट्रामा होगा उसमें. तो वॉइस रेस्ट. नेक्स्ट, ये वायरल रिंजाइटस विद हॉर्सेस इन चिल्ड्रन, इफ़ यू कम अक्रॉस ए चाइल्ड एंड मदर हैज ब्रॉट के कॉमन कोल्ड था, हेड कोल्ड थी, सोर थ्रोट हुआ पेट पे एंड नाउ द चाइल्ड हैज डेवलप हॉर्सनेस, तो उसमें डोंट डिलेट, रेफर टू द हॉस्पिटल फॉर एडमिशन बिकॉज दीज चिल्ड्रन कैन डेवलप स्ट्राइडर एंड डिस्निया. सब ग्लॉटिक इज वेरी नैरो, वेरी लूज एंड लैक्स, सो इसमें आपको यू कॉन्ट सेंड द पेशेंट होम. नेक्स्ट, ट्रीटमेंट ऑफ एक्यूट लेंजाइटिस विद हॉर्सेस इन एडल्ट्स, इसमें वही वॉइस रेस्ट, स्टीम, टिंचर बेंजाइन को, मेंथॉल, एंटी इन्फ्लेमेटरी, कफ सप्रेसेंट, इसको आप ट्रीट कर सकते हैं बिकॉज लैरिंक्स इज रिलेटिवली बिगर एंड वाइडर और उसमें वो म्यूकोसा लैक्स नहीं होता, तो ये आप ट्रीट कर सकते हैं, बच्चों को आप फॉरन रेफर कर दें उसमें. नेक्स्ट, ट्रीटमेंट ऑफ एक्यूट बैक्टीरियल लेंजाइटिस, होता तो मिक्स ही है ये क्योंकि स्लाइड उसने बनाते हुए इसको अपने जो चेंज कर दिया है. लेंजाइटिस वायरल होता है बट यू कैन हैव सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन, कोई प्योर बैक्टीरियल लेंजाइटिस नहीं होता बट दे हैव मेड द स्लाइड, सो ये अब आई एम सॉरी फॉर दैट.
वही वॉइसेस नॉन फार्माकोलॉजिकल फॉर्म एंड एंटीबायोटिक्स इफ लेंजाइटिस फॉलोज ट्रॉन्सलाइटिस साइनोसाइटिस और ब्रोंकाइटिस। और अगर आप आइडियल पे देखते हैं इंडा यू डू द इंडा क्लिनोस्कोपी यू सी पस अराउंड द ग्लॉटिस और इंटर रेटिनॉइड एरिया तो यू गेट सस्पिशियस कि सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गई है सो यू गिव एंटीबायोटिक्स। जो चॉइस की है वो एमोक्सिसिलिन है। नेक्स्ट ये ट्रीटमेंट ऑफ एक्यूट लेंजाइटिस इन डर्स बिकॉज ऑफ वॉइस अब्यूज मतलब टीचर है सिंगर है तो ये वॉइस स्टीम वोकल एजुकेशन मॉडिफाई सोशल बिहेवियर एनवायरनमेंट फार्माकोलॉजिकल मेजर्स एंटी इन्फ्लेमेटरी। नेक्स्ट वेन टू रेफर टू ईएनटी बाय जीपी एक स्लाइड बनाई है यहाँ थोड़ा सा ये मैंने नहीं बनाई ये फातिमा मेमोरियल हॉस्पिटल वालों ने जीपीज के गाइडलाइन के लिए वो तो मेरे साथ मिलकर उन्होंने कहा कि ऐसा बना रहे तो ये है होर्सेस मोर देन टू वीक्स पेशेंट विद स्ट्राइडर रेस्पिरेटरी होर्सेस भी है स्ट्राइडर है रेस्पिरेटरी डिस्टेस सस्पिशियस ऑफ एपिग्लॉटाइटिस। अब एपिग्लॉटाइटिस यू कम अक्रॉस इन योर क्लिनिक्स मदर ब्रिंग द चाइल्ड कि ही वॉज ऑल राइट इन फ्यू आवर्स ही हैज गॉट फीवर सोर थ्रोट ही इज टेरिफाइड ही सिटिंग दिस ड्रिबलिंग ऑफ स्लाइवा इन द माउथ फ्रॉम द माउथ तो आपको ये सस्पिशियस हो जाएगा कि ये कोई और देयर विल बी मफलिंग ऑफ वॉइस होर्स नहीं देयर द वॉइस विल बी मफल्ड। अब इस एपिग्लॉटाइटिस के पेशेंट को जो प्रोटोकॉल मुख्तलिफ हैं जो आइडियल प्रोटोकॉल है कि इस पेशेंट को आपने टच नहीं करना इंजेक्शन नहीं लगाने इसके एक्सरे के लिए इसको मैनिपुलेट नहीं करना इवन टंग डिप्रेसर से अगर आप ऐसे पेशेंट को देखने की कोशिश कर सकती हैं तो सम टाइम द फेटल एफिक्सिया लेरिंजियल स्पैज्म और डेथ हो सकती है सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल। अगर आपको सस्पिशियस हो कि एक्यूट एपिग्लॉटाइटिस हो इसको रेफर करें हॉस्पिटल ताकि वो इसकी एयरवे सिक्योर कर लें अंडर ऑक्सीजन नाइट्रस बिठा के बेड और फिर उसके बाद जो भी इंजेक्शन लगाना है उसका एक्सरे उतारना है दैट विल बी डन लेट ऑन। तो ये मैंने इसको आउटलाइन भी कराया था मगर शायद वो मिट गए। वो चिल्ड्रन विद मफल्ड वॉइस वही आ गया एपिग्लॉटाइटिस होर्सनेस डिप्थीरिया फॉरेन बॉडी बाद होता है कि कोई फॉरेन बॉडी है कोई वो जाके फंस गई है वहाँ पर और होर्स है हिस्ट्री देर सजेस्टिव तो उसको भी इमीडिएटली रेफर करें। अक्यूट लिंगो ट्रैकिया ब्रोंकाइटिस इसमें डेंजर होता है कि दी सिक्रीशन विल ड्राई अप इन दी ट्रैकिया ब्रोंकाई एंड चाइल्ड कैन डाई ऑफ दैट ऑब्स्ट्रक्शन सो दिस पेशेंट ऑल्सो नीड्स टू बी रेफर्ड वहाँ पर उसकी इंटेंसिव केयर में उसकी मैनेजमेंट होगी ऑक्सीजन ह्यूमिडिफिकेशन और उसका जो उसकी ट्रीटमेंट अप्रोप्रिएट मेलिग्नेंसी होर्सनेस हाई और वैन डायग्नोसिस इन डाउट जब आपको पता ना हो कि ये होर्सनेस किस वजह से है आपको समझ नहीं आ रही तो इंस्टेड ऑफ गिविंग एंटीबायोटिक्स एंटी इन्फ्लेमेटरी वगैरह कि ये होगा तो जस्ट रेफर इट। नेक्स्ट जी मैंने नहीं जो हमने बात की है उसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी की बात मैं आपको अपना बताता हूँ कि फाइव गेट्स होर्सेस ऑफ वॉइस तो मैंने तो ये एंटी इन्फ्लेमेटरी ली हैं एंड दे आर बेनिफिशियल योर रिकवरी इज क्विक तो उनकी अपना स्कूल ऑफ थॉट है वो मे बी दे आर राइट हमारी जो थ्योरी है सही नहीं है बट जिन जितने जितने पेशेंट्स ने किया है दैट इज़ आई थिंक बेनिफिशियल है वो इन्फ्लेमेशन को कम करेंगे और जो रिकवरी है इट विल बी स्पीडी। नेक्स्ट डिफिकल्टी इन स्वॉलिंग अगर पेनफुल है इट इज़ नोन एज ओड एनोफेजिया क्यूट ट्रॉन्सलाइटिस पेरिटॉन्सलाइटिस क्विंजी रिट्रोफेंजियल एब्सेस और अल्सर इन दी ओरल कैविटी अल्सर इन दी तो ये थोड़ा सा डिफरेंस है डिसफेजिया विच आई एम गोइंग टू डिस्कस इज मोर लेस ऑब्स्ट्रक्टिव सॉर्ट ऑफ डिसफेजिया। नेक्स्ट केसेस टाइम 15 मिनट रह गया उन्होंने मेरे ख्याल से जल्दी जल्दी करता हूँ मैं 60 ईयर ओल्ड फीमेल्स कम टू योर क्लिनिक विद कंप्लेंट ऑफ डिफिकल्टी इन स्वॉलिंग फॉर सॉलिड्स फॉर लास्ट 3 मंथ्स शी हैज़ बीन ऑन अ लिक्विड डाइट एंड शी हैज़ लॉस्ट ए सब्सटेंशियल वेट ये व्हाट इज द मोस्ट लाइकली कॉज एक्लेजिया फ्रेंजियल पाउच प्लमर विंसन एसोफेजाइटिस हाइपरफेंजियल कैंसर जी प्लमर विंसन आप किन्होंने आपने प्लमर विंसन किसी ने कहा और जी प्लमर विंसन और कोई लेडीज में से प्लमर विंसन तो उसमें ना कि डिफिकल्टी इन स्वॉलिंग फॉर सॉलिड फॉर शी एज लिक्विड एंड लॉस्ट वेट ठीक है अब जी एक्लेजिया फ्रेंजियल पाउच जी ये एज देखे ना 68 ठीक है वो प्लमर विंसन में भी डिस्फेजिया हो जाता है मगर
उसका इतना डिसफेजी हो चुका है कि शी हैज आल्सो लॉस्ट वेट आल्सो. तो ये थोड़ा सा गाइड कर रहा है आपको कि एज 68 शी हैज लॉस्ट वेट हाइपोफ्रेंजियल कैंसर. प्लमर विंसन सिंड्रोम इज मोर इन फीमेल्स एंड दीज कैन डेवलप पोस्ट रिक्वायर्ड कैंसर जिसको आप हाइपोफ्रेंजियल ग्रोथ भी कहते हैं. नेक्स्ट, वॉट वुड बी द बेस्ट इन्वेस्टिगेशन फॉर डायग्नोसिस इन दिस पेशेंट. इस पेशेंट में कौन सी इन्वेस्टिगेशन, बेरियम स्वालो, एक्सरे, नेक, एपी, लेटरल व्यू, बेरियम मील, आईडीएल, हीमोग्लोबिन, आयरन और जी बेरियम स्वालो विद स्क्रीनिंग, क्योंकि इनडायरेक्ट लिंगोस्कोपी इज हेल्पफुल मगर पुलिंग ऑफ स्लाइवर नजर आएगी आपको पायरिफॉर्म फोस में, बाद कुछ भी नजर नहीं आएगा. एक्सरे, नेक, लेटरल व्यू, उसमें प्री वर्टेब्रल सॉफ्ट टिश्यू शेडो बढ़ सकता है, बाद नहीं भी बचेगा. बेरियम सोलो विद स्क्रीनिंग विल पिक इवन अ स्मॉल ट्यूमर. तो जो आइडियल इन्वेस्टिगेशन है वो बेरियम सोलो विद स्क्रीनिंग. नेक्स्ट जी सीटी स्कैन की तो कॉस्ट है, उसमें रेडिएशन से पहले कंफर्म तो कर लें कि वो डायग्नोसिस आपका वही है. अगर सीटी स्कैन आप कराना तो पड़ेगा आपको, उसकी स्ट्रेंथ देखनी है, एंटीरियर पोस्टीरियर सुपीरियर इन्फीरियर, कि आपने रेडिएशन के लिए भेजना है तो रेडिएशन जो रेडियोथेरेपिस्ट है उनको बताना है कि ये इसकी सुपीरियर लिमिट कहाँ है, इन्फीरियर लिमिट कहाँ है, अगर आपका वो स्कोप पास नहीं कर सकता. ये एक पिक्चर है आपके ओरल कैविटी फेरेक्स एंड एसोफेगस जो स्वॉलिंग जो आप डिस्फेजिया ओरल कैविटी में फ्रेंजियल कॉजेज हैं, एसोफेजियल कॉजेज हैं. नेक्स्ट नेक्स्ट चलें आगे आगे, ये वो दिखा रहे हैं कि वो सॉलो किया और वो ट्रिकल करता हुआ नीचे जा रहा है वो. नेक्स्ट वो एसोफेगस में चला गया जी, ओरल फ्रेंजियल एसोफेजियल. नेक्स्ट अच्छा ये कॉजेज ओरल कॉजेज जो हैं ये कंजेनिटल एक्वायर्ड ट्रॉमेटिक न्योप्लास्टिक एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये आप देख सकते हैं इसमें कोई इतनी ऐसी प्रॉब्लम नहीं है. टंग डिपेसर डालेंगे आपको सारा कुछ इसमें नज़र आ जाएगा. नेक्स्ट अच्छा फ्रेंजियल कॉजेज में से वो जो इम्पॉर्टेंट है वो मैलिग्नेंट, उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट है कि जो पोस्ट ये हाइपोफ्रेंजियल ट्यूमर्स दे कैन कम टू यू इन योर क्लिनिक विद ए कंप्लेंट्स जी गला ख़राब है. जब मैं व्हेन आई सॉलो आई हैव गॉट अ प्रिकिंग सेंसेशन, तो जैसे नीडल लगती है सुई चुपती है, तो आप उसको ये समझ कि फ्रेंजाइटिस हुआ है थोड़ा सा थ्रोट देखा, तो यू कैन स्टार्ट ट्रीटिंग एज एंटीबायोटिक. अगे इफ द पेशेंट कंप्लेन ऑफ प्रिकिंग सेंसेशन देन ही नीड्स ए फर्दर एग्जामिनेशन आइडियल, बिकॉज दिस सिम्टम इज ए सिम्टम ऑफ पायरीफॉर्म फोसा ट्यूमर प्रिकिंग सेंसेशन. तो वो महीनों तक जीपीज उनको ट्रीट करते रहते हैं एज टॉन्सिलाइटिस फ्रेंजाइटिस एक्सेट्रा एक्सेट्रा, सो यू कैन मिस दिस ट्यूमर पायरीफॉर्म फोसा ट्यूमर दे कम विद प्रिकिंग सेंसेशन. तो ये आप याद रखिए, अगर ऐसा कोई पेशेंट आए तो उसको आइडियल करें, अगर नहीं कर सकते तो उसको भेज दें. ये तो फिर मैं आपको लैदिक बाद में बता देता हूँ, क्योंकि अब मेरे पास 10 मिनट रह गए हैं, अभी ये सारा मैंने ख़त्म करना है. अच्छा ये फॉरेन बॉडी फ्रेंजियल कॉजेज और एसोफेजियल कॉजेज में फॉरेन बॉडी होती है, आपने कोई किसी ने खाया हड्डी फंस की जाके, तो व्हाट यूजली डू इज दैट आस्क द पेशेंट कि जी डबल रोटी खा लें वो केले खा लें. नहीं, दिस इज़ रॉन्ग, क्योंकि शार्प एज फॉरेन बॉडी है दैट विल परफोरेट. हमारे एक डॉक्टर थे ईएनटी में हाउस सर्जन, उनका एक अपना बनाया हुआ टेस्ट था, वो कोई ऐसा बोन फंस जाती थी या फिश बोन दूसरी, तो वो कहते थे कि जी 6 बनाना ले लें और अगर वो निकल जाती थी तो वो लेते थे बनाना टेस्ट पॉजिटिव. तो उसको खुदा यार खुदा के वास्ते ये इसमें तो बच गई हो, किसी ने फट गई ना तो ये गड़बड़ हो जाएगी. सो अगर शार्प फॉरन बॉडी है डोंट आस्क कि जी डबल रोटी ले लें और चपाती ले लें और ये निकल जाएगी, वो रेफर करें ताकि स्कोपी करके उसको निकाला जाए, अदरवाइज उसकी एज अगर नीचे है तो सॉल्व करके परफोरेट और मीडियास्टेनाइटिस और डेथ हो जाएगी पेशेंट की. ये फॉरेन बॉडी ये आउटलाइन आपने कर दी, मैलिग्नेंट कर दी. अच्छा वो ग्लोबस हिस्टेरिकस, आपके पास यू पेशेंट्स विल कम टू यू फीमेल्स लंप इन द थ्रोट, ठीक है. आप कहेंगे कि परेशानी तो कोई नहीं है, हमारे एक दोस्त हैं वो हर मरीज को ये कहते हैं आप परेशान लगते हैं लगती हैं, वो हर कोई परेशान तो है, तो घर में कोई परेशानी है वो कहेगी जी हाँ जी परेशानी, बस ठीक है ये परेशानी की वजह से है, फिक्र ना करें आप उनको यू विल गिव सेडेटिव्स और ट्रैंक्विलाइजर और एंटी डिप्रेसेंट, ठीक. अब आगे जी 10 मिनट उसके बाद फारिग. सो अब ये ग्लोबल आपने अब क्या करना है, अब लंप इन द थ्रोट किस किस की वजह से हो सकता है, ग्लोबल हिस्टेरिकस भी हो सकता है, फ्रेंजियल पाउच भी हो सकता है, आपका थायराइड पीछे से प्रेस कर रहा है एसोफेगस उसकी वजह से भी फीलिंग हो सकती है, सर्वाइकल ऑस्टियोफाइट्स भी हो सकते हैं, और आपके इसमें प्लम्बर वर्नसन सिंड्रोम में उसमें भी फीलिंग ऑफ लंप की हो सकती है, या फिर ग्रोथ है उसकी भी फीलिंग हो सकती है, और सम टाइम देयर इज़ ए प्रॉब्लम लोअर डाउन
उसी ये स्टमक या कार्डिक एंड का ये रिफ्लेक्स टोन बढ़ जाती है यहाँ पर क्रैक फिंगर्स की. तो पेशेंट विल कम विद यू विद हिस्ट्री कि कुछ गले में फंसा हुआ है, आई देयर इज अ फीलिंग ऑफ लंप इन द थ्रोट, या पेशेंट विद रिफ्लक्स एसोफेजाइटिस उसके साथ दे विल बी कंस्ट्रक्शन हेयर एंड दे विल कंप्लेन विद. सो कोई ऐसे पेशेंट आए उनको आप ग्लोबस हिस्टेरिकस ना डायग्नोस करें, उसके इनडायरेक्ट लेंगोस्कोपी करें, वो नहीं तो कम से कम एक्सरे सॉफ्ट टिश्यू नेक लेटरल व्यू करा लें. उसमें अगर पोस्ट रिक्वायर्ड ट्यूमर है तो उसकी वर्टेब्रल बॉडी से अगर साइज 3-4 से बड़ा है तो वो पता चल जाएगा. तो जब सारी चीज़ें क्लियर हैं, आइडियल पे कुछ नहीं, एक्सरे पे कुछ नहीं, बेरियम सॉल्व पे कुछ नहीं, तो फिर आप उसको ग्लोबस हिस्टेरिकस ट्रीट करें. और एनी पेशेंट वो कंप्लेन कम टू यू विद लंप इन द थ्रोट, आइडियल पे भी यू फाइंड नथिंग, एक्सरे सॉफ्ट टिश्यू नेक पे भी कुछ नहीं, बेरियम सॉल्व पे भी कुछ नहीं, अगर इफ़ दैट पेशेंट हैज़ गिवन यू हिस्ट्री के यस वंस आई हैड फूड विच गॉट स्टक अप, बाकी सब चीज़ें क्लियर हैं, लंप इन द थ्रोट, फूड गॉट स्टक अप, सो दैट पेशेंट नीड्स फ्रेंगोएसोफेगोस्कोपी क्योंकि उसमें अर्ली स्मॉल कार्सिनोमा आप मिस कर सकते हैं. नेक्स्ट एसोफेगस के अंदर कॉजेज सकते हैं, देयर कैन बी सम मीडियल स्टाइनल ट्यूमर्स, एनरिज्म ऑफ द आर्च ऑफ एरोटा, एक्सरे चेस करा सकते हैं आप जीपी प्रैक्टिस में. अगर ओके मतलब आपके पास पेशेंट अगर पॉइंट आउट करे कि क्राइकार्ड से ऊपर है ऑब्स्ट्रक्शन या नीचे है, अगर ऊपर है ऑब्स्ट्रक्शन तो आइडियल पे कुछ नज़र आ जाएगा, अगर नीचे है तो फिर आपको उसको फर्दर इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा. एक्सरे चेस्ट आप जीपी प्रैक्टिस में इस पेशेंट का करा सकते हैं अगर उसके एनरिज्म ऑफ द आर्च ऑफ एरोटा, मीडियल स्टाइनल ट्यूमर एक्सेट्रा एक्सेट्रा ये उसके अंदर हो. एक्यूट एपिग्लॉटिटिस की मैंने आपको बात कर दी कि उसको कैसे हैंडल करना है. उसके बाद है सेंसरी लॉस ड्यू टू लीजन ऑफ सुपीरियर लिंजियल नर्व्स, अगर लिंजियल नर्व्स की सुपीरियर पोर्शन आर इन्वॉल्व तो पेशेंट विल गिव द हिस्ट्री कि व्हेन दे ईट और ड्रिंक इट गोज इनटू द एयरवेज, सो दिस नीड्स टू बी फर्दर इन्वेस्टिगेटेड. ट्रैकियोएसोफेगल फिस्टुला भी हो सकता है एंड दिस कैन बी अनदर रीजन. टीबी लैरिक्स में भी आपको डिसफेजिया हो सकता है एंड मोर फॉर लिक्विड्स, लिक्विड्स में डिसफेजिया हाइड्रो उसमें डॉग बाइट, टीबी लैरिक्स और एक लेजी में होता है. नेक्स्ट ये आपको मुख्तलिफ पिक्चर्स हैं, ये बेरियम सॉलो की एक कुछ पिक्चर्स हैं आपके लेफ्ट पे मानो माय लेफ्ट, राइट पे बेरियम मील, ये है वो स्कोप फ्लेक्सिबल स्कोप दिखा रहे हैं जो करने से पहले. नेक्स्ट ये कुछ बता सकते हैं क्या ये, एनीबडी कैन टेल ये जो लेफ्ट पे है उस पर क्या नज़र आ रहा है ये ब्लेड और वो उधर कॉइन. आप सपोजिंग ये ब्लेड है, अगर वो जो डॉक्टर साहब जो बनाना टेस्ट पॉजिटिव करते थे तो ब्लेड पे वो बनाना टेस्ट करें तो उसका ब्लेड फाड़ फूड के वो कहीं और जांच चले, तो इसलिए कोई भी शार्प फॉरेन बॉडीज हों तो उसमें आप उसकी एंडोस्कोपी करें. जो है गोश्त का टुकड़ा है ये सॉफ्ट है उसकी में है कि यू कैन मेक द पेशेंट सिट अप, उसको आईवी लाइन लगाएं, एंटी स्पाजमोटिक दें, आईवी ग्लूकोगोन भी दे सकते हैं आप, उसमें वो रिलैक्स होता है मसल्स वो और वो जो सॉफ्ट है वो पास कर सकती है. अगर नहीं तो फिर आपको एंडोस्कोपी करके, मगर आईवी ग्लूकोगोन आप खुद ना इस्तेमाल करें, वो भी उसकी रीजंस हैं जब कब इस्तेमाल करनी है. है तो वो कोई एक और चीज़ मगर इट इज़ यूज इन सम सेंटर्स फॉर गेटिंग रिड ऑफ दीज फॉरेन बॉडीज विच आर नॉन फिश बोन्स नहीं हैं या चिकन बोन नहीं है. नहीं पिछला ये राइट पे आप देख रहे हैं क्या है ये मुझे बताएं ये कॉइन एसोफेगस में है या ट्रैकिया में है. इतना बड़ा तो ट्रैकिया में नहीं हो सकता, बहरहाल इसको कंफर्म करने के लिए लेटरल व्यू भी होना चाहिए चेस्ट का और नेक का ताकि आपको पता चल जाएगा कि ये एसोफेगस में है या एयरवेज में है. इसके साइज से पता चलता है कि ये इस वक्त एसोफेगस के अंदर है. सो यू हैव शुड हैव एन एपी व्यू एंड लेटरल व्यू. क्लिनिकली है कि जी ये बच्चा ही वॉज प्लेइंग विद टॉयज और विद कॉइन, नाउ ही हैज डेवलप्ड डिस्फेजिया, कुछ खाता है बाहर निकल जाता है और वो कॉइन गायब हुआ है, वो आपके पास लेके आए हैं और आपको ये नज़र आ रहा है जी. नहीं ये ट्रैकिया में जा नहीं सकता क्योंकि ट्रैकिया का डायमीटर जो है वो अगर आप पढ़ेंगे या बाद में आपको बताऊँगा, वो जो कॉइन नज़र आ रहा है इट्स मच बिगर और वो ऐसे तो जा सकता है वो अगर छोटा कॉइन होता ऐसे नहीं क्रॉस कर सकता, वोकल कॉर्ड जैसे है ना तो इस तरह तो जा सकता था वो कॉइन मगर ये इस तरह नहीं जा सकता. ये ट्रैकिया का शेडो देखें, वो अगर चले आप एक्सरे नहीं भी कराते यू जस्ट लुक टू द एयर वे शेडो इट इज़ सो वाइड इट कांट गो देयर, बट टू कंफर्म आप अपनी पॉलिसी बना लें तो कोई भी फॉरेन बॉडी उसको ए पी ओ लेटरल व्यू मैंने जरूर कराना है उसको. नेक्स्ट ये एक है जिसमें आपको ये इरेगुलर फिलिंग डिफेक्ट है एसोफेगस का लोअर एंड पे, सी ए एसोफेगस, ये डॉक्टर अपने शाह साहब ने ये बनाया था, ये
एप्पल कोर की उसकी जो पिक्चर है वो एप्पल कोर की तरह होती है, इन्होंने कहीं से बड़ी अच्छी सिलेक्ट की है, तो ये इन क्रेडिट इनको जाता है इनको। नेक्स्ट, ये मुख्तलिफ पिक्चर्स हैं, वो ऊपर एक बेरियम सोलो है, नीचे ये ग्रोथ नज़र आ रही है, वो उधर ग्रोथ नज़र आ रही है, और ये आपके लिए इन्होंने बनाई है। नेक्स्ट, ये ग्रोथ है यहाँ पे, इरेगुलर फिलिंग डिफेक्ट है इसमें, सी एसोफेगस। नेक्स्ट, ये एक्लेजिया, कार्डियोस्पैज़म, नहीं सॉरी, बिनाइन एसोफेगल स्ट्रक्चर, ये अब ऊपर डायलेटेशन है और ये स्मूथ स्ट्रक्चर नीचे है। हमें क्रोसिव स्ट्रक्चर्स की नहीं मिली थी तस्वीर, तो फिर हमने ये रिफ्लक्स एसोफेजाइटिस का स्ट्रक्चर आप दिखाया है। उसमें होता है कि मैलिग्नेंट स्ट्रक्चर जो एक्सरेस पे आप बेरियम सोलो कराएंगे, देयर इरेगुलर फिलिंग डिफेक्ट, रेड टेल अपीयरेंस, या एप्पल कोर जो इन्होंने आपने देखा है, जो या एक्लेजिया है उसमें मार्क डायलेटेशन ऑफ द एसोफेगस अबव एंड कंस्ट्रक्शन एट द कार्डिक एंड ब्लो, और जो बिनाइन स्ट्रक्चर्स हैं, क्रोसिव स्ट्रक्चर हैं, दे आर स्मूथ टेपरिंग टू ए पॉइंट ब्लो, तो ये उससे मिलता जुलता है, ऊपर डायलेटेशन है और स्मूथ टेपरिंग टू ए पॉइंट ब्लो। नेक्स्ट, ये वही, ये आपका आ गया उसमें एक्लेजिया, ये भी एक्लेजिया, और ये एक्लेजिया के यहाँ जो कार्डिक सिलेंटर स्पैज़म है और ये ऊपर डायलेट हो रहा है वो। नेक्स्ट, ये आपके एक्लेजिया को वो बैलून डायलेटेशन कर रहे हैं, ये कुछ पिक्चर्स थी आपके, जो इतने जरूर तो नहीं है, पर ये देख लीजिए आप। नेक्स्ट, की क्वेश्चन इन हिस्ट्री, एज, सेक्स, ड्यूरेशन, प्रोग्रेसिव इंक्रीज, डिफिकल्टी टू सॉलिड लिक्विड बोथ, पेन ऑन स्वेलिंग, वेयर डज द अफेक्शन सीम टू बी। अगर वो क्रिकॉइड कार्टिलेज ऊपर पॉइंट आउट करता है तो वो पोस्ट क्रिकॉइड ग्रोथ हो सकती है पॉसिबिलिटी, और आइडियल पे आपको कुछ नजर आ जाएगा। क्रिकॉइड कार्टिलेज से नीचे तो फिर इनडायरेक्टली सुबह पुलिंग आएगी, अगर उसकी साइड ऑफ ऑब्स्ट्रक्शन जो है उससे आप इनडायरेक्टली देख सकते हैं कि इट मे बी देयर, बट इससे आप डिक्लेयर कर सकते हैं ग्रोथ के लेवल कहाँ पे है। अगर नीचे है तो फिर वो एसोफेगस के जोन में होगी, वरना वो हाइपोफेगस में हो सकती है। नेक्स्ट, की पॉइंट्स इन जीपी क्लिनिक, वेट ऑफ द पेशेंट, अगर वेट लॉस है तो मिलिजेंसी, डिहाइड्रेशन देखें, एनीमिया, थ्रोट एग्जामेशन, लेरिंजियल कैपिटस, आप अपने इसको थायराइड कार्टिलेज को होल्ड करें एंड मूव इट टुवर्ड राइट एंड लेफ्ट, यू विल फील ए ग्रेटिंग सेंसेशन, करके देखिए आप, दिस इज लेरिंजियल कैपिटस। ये आप अपनी जीपी प्रैक्टिस में कर सकते हैं, अगर कोई पेशेंट आता है कि जी गले में कुछ फंसा हुआ है या रोटी नहीं निकलती चालू, तो ये पोस्ट रिक्वायर्ड ट्यूमर में लेरिंजियल कैपिटस, दिस ग्रेटिंग सेंसेशन विल बी एबसेंट। फिर सर्वाइकल लिम्फ नोड्स आप देख सकते हैं, ये नोड्स, एनी मैस इन द नेक, प्रेसिंग पॉइंट को थायराइड का है, नेक में मैस है, चेस्ट एग्जामिनेशन फॉर सेकेंडरी इन्फेक्शन, फ्रेंजियल पाउच, और एक्लेजिया में रीगुर्जिटेशन होती है अपने फूड कंटेंट्स की, तो चेस्ट में इन्फेक्शन के उसमें साइंस होंगे। एब्डोमिनल एग्जामिनेशन, लोअर पोर्शन पे एसोफेगस पे स्टमक कैंसर है, एक्सटेंड कर गया स्टमक में, तो वहाँ आप मैस फील कर सकते हैं। नेक्स्ट, ये ENT वाले डिटेल, ENT आईडियल, ये सैटरडे तो ENT वाले करेंगे आपके इंटरेस्ट के लिए। हाँ, ये इनडायरेक्ट लिंग्स होती है, पुलिंग ऑफ स्लाइवा इन द पायरिफॉर्म फोसा, आपने आईडियल पे अगर कुछ नजर नहीं आता, अगर पोस्ट रिक्वायर्ड ग्रोथ है या अपर एसोफेजियल ट्यूमर है, तो इनडायरेक्ट लिंग्स होती पे पायरिफॉर्म फोसा में कोई चीज़ जो नॉर्मल है, इफ़ यू कैन सी द स्लाइवा देयर, सो दैट मीन देयर इज सम हिंड्रेंस, और पोस्ट रिक्वायर्ड ग्रोथ और अपर एसोफेजियल ग्रोथ होगी उसमें। और बाइलैटरल वोकल कॉर्ड पैलेसिस है, कैडेवरिक पोजिशन में है अगर दोनों कॉर्ड्स, तो उसमें भी आपको डिस्फेजिया होगा, स्पिल ओवर होगा उसमें। नेक्स्ट, इन्वेस्टिगेशन, एक्सरे, नेक लेटरल व्यू कराएं, इफ समबडी कम्स दैट जी खाना फंसता है और पॉइंट करता है या क्रिकॉइड से ऊपर, तो एक्सरे नेक का आपने लेटरल व्यू कराया, उसमें जो प्री वर्टेब्रल सॉफ्ट टिश्यू शेडो है, इट विल मोर देन 3/4 ऑफ द वर्टेब्रल बॉडी, तो उससे आपको सस्पेक्ट होगा कि ये कोई पोस्ट रिक्वायर्ड ग्रोथ है। एक्सरे चेस्ट, डिस्फेजिया के लिए उसमें एनुरिज्म, कार्डियोमेगली, माइट्रल स्टेनोसिस जो उसमें लार्जमेंट कर रहा है, और मीडियास्टाइनल ट्यूमर, मीडियास्टाइनल मैसेज, एनी एविडेंस ऑफ चेस्ट इन्फेक्शन, वो आपको पता चल जाएगा। बेरियम सोलो विद स्क्रीनिंग, फिर एंडोस्कोपी ENT वाले करेंगे, फ्रिंगो एसोफेगोस्कोपी, और जो बायोप्सी अगर ग्रोथ है, फिर हीमोग्लोबिन, ESR, इलेक्ट्रोलाइट्स, अगर पेशेंट रीगोजिटेशन है, खा कुछ नहीं सकता, तो उसके देखने के लिए कितने डिस्टर्बेंस है। नेक्स्ट अप्रोच की क्या है, ट्रीट द कॉज, आप GP प्रैक्टिस में टॉन्सिलाइटिस, फ्रेंजाइटिस, एप्थस अल्सर ट्रीट कर सकते हैं, और डिस्फेजिया है, ऑब्स्ट्रक्टिव है, तो उसमें आप ENT को रेफर कर दें, और सपोर्टिव मेजर आप दे सकते हैं, अगर पेशेंट अभी ट्रांसपोर्ट की ऐसी जगह काम कर रहे हैं जहाँ ट्रांसपोर्टेशन में प्रॉब्लम है, तो IV लाइन, फ्लूड्स, NG ट्यूब डाल सकते हैं, एंड फीड दैट पेशेंट टिल द पेशेंट इज शिफ्ट टू द हॉस्पिटल। थैंक यू, एनी क्वेश्चन इफ यू वॉन्ट टू आस्क।